है जैस्मिन नाच। बढ़ते हैं खबरों की तरफ। बरवे गांव की मस्जिद ढलाई में पहुंचे विधायक राजेश कच्छप, लोगों को दिया हौसला। खिजरी विधायक राजेश कच्छप ने बुधवार को ओरमांझी प्रखंड के बरवे गांव पहुंचकर मस्जिद ढलाई के कार्यक्रम में शामिल हुए। विधायक के पहुंचते ही ग्रामीणों ने फूल माला पहनाकर विधायक राजेश कच्छप का स्वागत किया। विधायक ने कार्यक्रम में शामिल होकर दूसरी मंजिल की मस्जिद ढलाई में काम कर रहे सभी लोगों को हौसला दिया। विधायक राजेश कच्छप काफी देर तक रुककर उपस्थित लोगों से मिले और उनका हालचाल जाना। मौके पर विधायक ने कहा कि यह एक नेक काम है और इसमें आप सभी लोगों की भागीदारी होनी चाहिए। साथ ही कहा कि आप लोगों ने जिस मोहब्बत और भरोसे के साथ मुझे अपना जनप्रतिनिधि चुना है, उसके लिए मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूं और भरोसा दिलाता हूं कि आपकी मान सम्मान में कोई कमी नहीं होगा। मौके पर सफीउल्लाह अंसारी, जावेद अंसारी, मुस्लिम अंसारी, हसीबुल्लाह अंसारी, सरवर आलम, पंचू तिर्की, दिनेश महतो सहित अन्य कार्यकर्ता और सैकड़ों की संख्या में ग्रामीण मौजूद थे। इसमें देखिए गाँव के तमाम लोगों का कुर्बानी बहुत ज़्यादा रहा है और इसी वजह से ये काम मुमकिन हो पाया है। गाँव का हर एक बच्चा से बच्चा और बड़ा जितना सब लोग बहुत ज़्यादा योगदान रहा है। सब लोग बहुत मिलजुल कर मेहनत किया तो आज ये काम मुकम्मल हो पाया है। पहला छत हुआ उसका तुरंत ही बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा है, तुरंत ही 2 तल्ला का काम हम लोग तुरंत कर दिया है। सबका बहुत बड़ा योगदान है। इसलिए आप ये है कि इसमें जितना भी कलर उलर का काम भी होगा, पेरिस का काम वो सब होगा, उसके बाद हालात जैसे रहेंगे और एक मंजिला हम लोग को कहने का इरादा है। इसके ऊपर में गाँव के अतराफ के भी लोगों से भी हम लोग कुछ हल्का फुल्का मदद लिए, ज़्यादा तो नहीं लिए। तो लॉकडाउन की वजह से ज़्यादा लोग मदद नहीं कर पाए, इसलिए हम लोग गाँव का ही लोग बहुत ज़्यादा मेहनत किया और बहुत ज़्यादा योगदान बहुत ज़्यादा ताउन किया। हम लोग तो चाह रहे हैं कि बच्चों की तालीम के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जाओ, जितना ज़्यादा मेहनत करना पड़े हम लोग करेंगे और उसको बेहतर करने की कोशिश करेंगे। और ऐसे भी हम लोग काम करते हैं बच्चों पर, पढ़ाई के हिसाब से एजुकेशन पर बहुत ज़्यादा फोकस करके किया जा रहा है। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि दूसरी मंजिल को हम लोग कामयाब करने का कामयाब हो जा रहे हैं। इसमें गाँव वालों और बाहर वालों और बड़े बच्चे नौजवान सभी लोगों का इस तरह से बहुत मदद है। अल्लाह का शुक्र है कि हमारी दूसरी मंजिल कामयाब हो जा रही है। मोटा मोटी हम लोग 6 महीना से 7 महीना पहले ये काम हम लोग चालू किए थे और इंशाअल्लाह हम लोग को लगता है 2 साल तक हम लोग कम्प्लीट कर देंगे। हम और मौजिन के बारे में हम लोग का अपना ख्याल है कि मौजिन गाँव के ही काम ही रहेगा और इमाम साहब वो रहेंगे बाहर के, बच्चों को भी पढ़ाएंगे, इमामत भी करेंगे और हम लोग को भी दर्श देंगे। ये मैंने इस काम की शुरुआत किया हुआ है जामे मस्जिद की और अभी लगभग 4 से 6 महीना और पीछे तक में हमारा काम पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। हमारे नसरुद्दीन साहब की देन है और ये हमारे सदर साहब जावेद बाबू का और ये हमारा हासिफ साहब और उनके साथ खजानजी है, वो भी इसमें बहुत ही मेहनत किए, मेहनत और मशक्क़त के साथ इन लोगों ने इस काम का